अगर आपको अपना ग्राफिक्स कार्ड सर्विस के लिए कंप्यूटर में से रिमूव करना है तो सबसे पहले आप अपने साइड पैनल को खोलिए कंप्यूटर के और ये ग्राफिक्स कार्ड है और इसको अनस्क्रू कीजिए। यहाँ पे स्क्रू दे रखा है और इसको हम अनस्क्रू कर लेते हैं। ये जो लॉक दिख रहा है इसको आप अनलॉक कर लीजिए और सिंपली इसको रिमूव कर दीजिए और ये अपना रिमूव हो चुका है।